क्या आप जानते हैं आपकी उंगलियां क्यों फूटती है? वैसे कुछ लोग सोचते हैं कि जब आप ऐसा करते हैं तो आपकी हड्डियां चटक जाती है, लेकिन यह सच नहीं है। स्क्रीन पर डबल टैप करो और इसके पीछे के एक्चुअल रीजन को समझो। देखो, हमारे जोड़ों में एक चिकना पदार्थ होता है जिसे सिनोवियल तरल पदार्थ कहते हैं, और इस सिनोवियल फ्लूइड में गैस होती है। और जब आप अपनी उंगलियों को खींचते हो या मोड़ते हो तो आप जोड़ों को खींचते हो, जिससे एक निगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है। यह प्रेशर तेजी से गैस के छोटे छोटे बबल्स बनाता है जो फूटते हैं या घुल जाते हैं। इसी प्रोसेस के चलते एंड में एक क्रैकिंग साउंड प्रोड्यूस होती है। बाकी ऐसे कॉन्सेप्टफुल वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करो यार।